अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। मौसम के हवाले से अगर बात की जाए तो पंजाब के पेशदार इलाकों में इस वक्त शदीद बारिश हो रही है। ख़ासकर डीजी खान राजा जहाँपुर के शहरों में भी इस वक्त शदीद बारिश का इम्कान है और हल्की फुल्की बारिश हो रही है। जनाब, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। शुक्रिया।